जगत शोमैन बोल तार नाम आश्री सिनेमार दुनिया आवाड़ा स्वप्न दृश्य चीरोकालीन आलोचनार विषय छविर जगते राज कपूर एक मोहरू हो जी हाँ बनने के बाद कम अज कम इतनी आजादी तो मिली कि अपनी आवाज आपके कानों तक पहुंचा सके पहले कभी हमारी सुनी होती तो शायद आज मैं इस कटहरे में खड़ा नजर ना आता रीता देवी ने मुझे फांसी से बचाने की बहुत कोशिश की इस मुकदमे में ही नहीं। मेरी जिंदगी में भी मगर मैं अपनी सफाई में कुछ कहना नहीं चाहता मैं बुरा हूं बचपन से आवारा हूं खूनी अपराधी आप जो चाहे मुझे सजा दे सकते हैं मगर क्या आप समझते हैं कि मुझे फांसी देने से ये पाप क्रोध हिंसा और अपराध का जहर जो आपकी दुनिया में फैला हुआ ये दूर हो जाएगा मैं आपको अपनी जीवन कथा सुनाना नहीं चाहता मगर इतना जरूर कहना चाहता हूं कि अपराध के कीड़े मुझे खून में अपने माँ बाप से नहीं मिले थे उस गंदे गटर से मिले थे जो हमारी गंदी चाल के पास से बहता है वो गटर आज भी वहां बह रहा है और अपराध के कीड़े अब भी उसमें पल रहे आवारा हूं, आवारा हूं या गर्दिश में हूं आसमान का तारा हूं आवार জন্ম উনিশশো এর চোদ্দই ডিসেম্বর বিখ্যাত কাপুর পরিবারে বাবা পৃথ্বীরাজ কাপুর রঙ্গমঞ্চ তথা সিনেমার জগতের এক বিরাট ব্যক্তিত্ব কাপুর রোম্যান্টিক নায়ক থেকে পরবর্তীতে পার্শ্ব চরিত্রে অভিনয় করা ছাড়াও নিজের বিশেষ স্বাক্ষর রাখেন ছবি পরিচালনা প্রযোজনায় তিনটি জাতীয় পুরস্কার ছাড়াও পেয়েছেন এগারোটি ফিল্মফেয়ার অ্যাওয়ার্ড आंतर्जातिक मंचे तर आवारा विपुल जनप्रियता लाभ कर बहु प्रशंसित तो हाँ। आबाद नहीं बर्बाद सही गाता हूँ खुशी के गीत मगर गाता हूँ खुशी के गीत मगर जख्मों से भरा सीना है मेरा हंसती है मगर ये मस्त नजर

উনিশশো এ তার প্রযোজনা পরিচালনা এবং অভিনয় তৈরি হল মেরা নাম জোকার তারই পুত্র ঋষি কাপুর অভিনয় করেন তার ছোটবেলার চরিত্রে বক্স অফিসে তেমন সাফল্য না পেলেও ক্লাসিক ছবির তালিকায় তা স্থান করে নেয় ধন্যবাদ শুক্রিয়া থ্যাংক ইউল ये तो अंतरक्त यानी कि वक्फा मध्यांतर यह इंटरवल हो सकता है पंद्रह मिनट का है या पंद्रह घंटे का या पंद्रह महीने का लेकिन जोकर का तमाशा खत्म नहीं हुआ जोकर का तमाशा खत्म नहीं हुआ जाइएगा नहीं मेरा तमाशा खत्म नहीं हुआ जाइएगा नहीं जाइएगा नहीं उन्नीस सौ तिहत्तर तीन पर्दाए आंकें किशोर प्रेमे छवि এটি নতুন প্রজন্মের প্রেমের প্রথম ছবি হিসেবে সে সময় বিপুল আলোড়ন তোলে থেমে থাকেন। জয়যাত্রা অব্যাহত ছিল আজীবন পেয়েছেন পদ্মভূষণ আর দাদা সাহেব ফাল্কের সম্মান তার শারীরিক উপস্থিতি ইহজগতে না থাকলেও হিন্দি সিনেমার জগতে তার উজ্জ্বল উপস্থিতি কোনদিনই ম্লান হবার নয় बड़े को भी छोटे को भी खड़े को भी छोटे को भी तुबले को भी मोटे को भी नीचे से ऊपर को ऊपर से नीचे को आना जाना पड़ता है और रिंग मास्टर के घोड़े पर थोड़ा जो भूख है थोड़ा जो पैसा है थोड़ा जो किस्मत है तरह तरह नाच के दिखाना यहाँ पड़ता है बार बार रोना और गाना यहाँ पड़ता है हीरो ऐसी से जोकर बन जाना पड़ता है ये भाई।